गाड़ी में मिसिंग है, तो उसका भी आपको कोड दिखाता हूँ। ये देखो ना, P0302 सिलेंडर 2 जो है ना, मिसफायर जो इसमें ये इसका जो ना लिफ्टर जो है ना, गाइड का जो लिफ्टर जो निकल गया है। ये इधर देखो, इधर है, इस साइड में ये निकल गया है लिफ्टर। दो निकले हैं, एक अंदर फंसा हुआ है। वो सामने गाइड नज़र आ रहा है ना, एक तरफ गाइड के ऊपर लगता है और दूसरी तरफ वाल के ऊपर सेंटर कैम के लिफ्टर। ये है ना, ये देखो, इस साइड के दोनों, ये वाला गाइड ये निकल गए। वो एक फंसा हुआ उधर सामने देखो ना, ये फंसा हुआ है, ये वाला। और वो वाला तो निकल ही गया था बाहर। इधर देखो, ये सही है सब, ये देखो। और ये इसका काटर जो है ना, वाल का थोड़ा दबाया, काटर भी निकला हुआ था, उसने बैक निकल के ना इंटक के अंदर से सराख किया हुआ था, वो भी आगे आपको दिखाता हूँ। और ये वाल और ये लिफ्टर 2 नंबर का, ये बाकी देखो सही है। वो 2 नंबर में देखो निकले हुए हैं, ये देखो ना, वाल नज़र आ रहा है, इस साइड का सही है। ये वाला इस साइड का सही है। ये है ऊपर से कैमरे खोली, यहाँ पर ये सामने आ गया अभी, ये वाल। ये साइड के लिफ्टर पूरे सही हैं। उस साइड का देखो, एक वाल निकल गया है, ये लिफ्टर जो है ना, ये इधर प्लाग के ऊपर जो है ना, तो चोट नहीं लगा था, पिस्टन में सही था। ये वाला इसकी काटर निकल गई थी ना, और ऊपर से लिफ्टर जो है ना, ये देख, ये 2 नंबर है इसका। ये इधर चोट लगी हुई है, वो गिर गया था ना लिफ्टर, ये देखो निशान पड़े हुआ है। अभी ये चेंज किए हैं वाल सीलिंग, और वो 2 लिफ्टर और एक वाल चेंज किया है। अभी ये इसकी टाइमिंग है, ये निशान पे। और ये ऊपर है, ये वाला। और ये निशान जो है, मैं बोला एक काटर निकला इधर से, ये इंटेक को भी सराख किया था, ये भी चेंज किया है। और ये प्लग और कोयल भी चेंज किया है, 2 नंबर के।